बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वाजिद खान ऑटो ईफे ट्रेनिंग में खुशामदीद। प्यारे भाई कैसे, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। यार मैंने अभी अभी ना एक वीडियो अपलोड की है 2TR कंप्यूटर के हवाले से थी, तो शॉर्ट है। तो वो मैंने आपको बताना ये था कि साउंड का प्रॉब्लम आ गया, माइक में कोई मसला आया है। वीडियो भी जो हमने बनाई है तो वीडियो में भी साउंड का मसला आ गया है। तो इंशाल्लाह वीडियो में तो मैं एडिट करके आपको लोगों को बता दूंगा, क्योंकि वीडियो बहुत तगड़ी बनी है और फॉल्ट भी बहुत तगड़ा था इसमें। तो उसमें ECM बिल्कुल डेड था, तो उसको हमने रिपेयर किया है और वीडियो आपके साथ इंशाल्लाह वो उसकी शेयर करूंगा। लेकिन वो भी मुझे एडिट करनी पड़ेगी, मेहनत बहुत है, बड़ी तकलीफ़ हुई है कि बड़ी ज़बरदस्त वीडियो बनाई है। तो शॉर्ट मैंने डाला है, वो भी मेरा शॉर्ट जो है जब मैंने चेक किया तो साउंड प्रॉब्लम था। तो वीडियो में फिर मैं एडिट कर लूँगा। साउंड को बताया ये था कि ये इसमें प्रॉब्लम है, तो इसको हमने ओके किया है। तो इसको आप ने जो है ना वीडियो जो मैं डालूंगा वो मैं इंशाल्लाह एडिट कर लूँगा, उसमें वॉइस में मैं आपको बता दूंगा, हालांकि उसमें भी साउंड नहीं आ रहा।